Okay. Well, good evening to all of you. Good evening. Am I audible? Yes, sir. Okay. So, hum log start karte hain. Agla problem lete hain. Agla problem, I would like Jitu to read a steel wire having cross sectional area. Oh, maine abhi tak book nahi nikali sir. Ek minute. Idhar coil ke liye page number mera match nahi hoga. Question 54, problem 54. So steel wire having cross sectional area, wo wala sir? Ha, 1.2 millimeter square wala. Ha sir. A steel wire having cross-sectional area 1.2 mm square is stretched by a force of 120 newton. If a lateral strain of 1.455 into 10 raised to minus 4 is produced in the wire, calculate the Poisonous ratio. Lateral strain, lateral strain kitna diya hai? Equal to 1. Who am writing along with me? So 1.455 into 10 raised to minus 4. Okay. Page number 117. And we are given y equal to 2 into 10 raised to 11 newton per meter square. पहले हम लोग convert कर देते हैं. How to convert millimeter square to meter square? How to convert millimeter square to meter square? So 10 raised to minus 6. So 1.2. So 10 raised to minus 6. That's lovely answer. Very good answer. All right. Sigma ka answer kya hai? Sigma ka answer hai lateral strain upon longitudinal strain. All right. We know sigma equal to lateral strain upon longitudinal strain. Therefore, sigma equal to lateral strain kitna diya hai? 1.455 into 10 raised to minus 4 upon longitudinal strain. अपना हीरो कौन था मालूम है? Sigma था. लेकिन अभी है ना, sigma के बदले हीरो कौन बना? Anybody can tell me? Sigma के बदले अपना हीरो कौन बना? अब हमारा हीरो बदल गया. That's right. That's right. Longitudinal strain हमारा हीरो है. ये मिल जाए तो problem खत्म हो जाए. What is y का फॉर्मूला? हाँ एक मिनट, let me calculate first of all longitudinal stress. कह रहे हैं tensile stress, both are one and the same. क्या फॉर्मूला क्या? What is the formula for stress? Tensile stress, longitudinal stress table बनाया था. What upon what? Tensile or longitudinal force upon area. Very nice. Force कितना है? 120. और एरिया कितना है? 1.2 into 10 to minus 6 ऊपर लाता हूं मैं. So, into 10 to 6. 120 upon 1.2 is 100. That is 100 into 10 to 6. यानी कि 10 raised to 8 newton per meter square. आप बोले सर ये क्यों चाहिए हमको? हमारा मेन हीरो है longitudinal strain. Longitudinal stress मालूम है और y मालूम है. What is y का फॉर्मूला? Tensile के बदले which word will use here? Y का फॉर्मूला क्या है? What upon what? नहीं हाँ मुझे फॉर्मूला नहीं चाहिए. By definition, y में numerator में क्या आता है, denominator में क्या आता है? Which stress ऊपर और which strain नीचे? Y equal to? The longitudinal stress upon longitudinal strain. Lovely answer, Vidhi. Vidhi बहुत प्यारा answer है. Longitudinal stress मैं purposely use कर रहा हूँ lateral, sorry tensile use नहीं कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे हमको ये चाहिए. Longitudinal strain. Y कितना दिया है? 2 into 10 raised to 11. Longitudinal stress कितना है? 10 raised to 8. और ये क्या है? Longitudinal strain. Longitudinal लिखने का गंडा जाते हैं. बहुत बड़ा है. And therefore, what is longitudinal strain? Equal to what upon what? 10 raised to 8 upon 2 into 10 raised to 11, मतलब 10 raised to minus 11. यानी what is 1 upon 2? 0.5 into 10 raised to minus 3.
This I have converted in meter. So I should write meter or centimeter here. क्या लिखूं यहाँ पे मीटर और सेंटीमीटर बच्चों क्या सर नो यूनिट नो यूनिट नो यूनिट इज आंसर दैट्स राइट सब्स्टिट्यूट इन वन इसको एक में सब्स्टिट्यूट कर दो एंड देयरफॉर सिग्मा इक्वल टू 1.455 इनटू 10 इज टू माइनस 4 अपॉन 0.5 into 10 raised to minus 3 के बदले ऊपर लिख दिया मैंने plus 3 simplify करोगे तो answer आएगा 0.291 is the answer sigma equal to 0.291 is the answer एक बार फिर से आपके सामने पहले कॉपी कर लो फिर मैं रिपीट करता हूं कॉपी मार लिया आप जब मैंने क्या कॉपी मार लिया है मार ओ मार वेट ओके ओ मिस्त्री से यस और नो ओ मिस्त्री यस सर Oh, good. You are there, that means. Copy mara sabhi ne, phir main batana chalu karu. Copy mar liya kya? Copy mar liya kya? बोलो प्यारे बच्चों स्टूडेंट्स विधि कॉपी मारा ओके देखो प्रॉब्लम क्या था हमको एरिया दिया था फोर्स दिया था लैटरल स्ट्रेन दिया था वाई दिया था और सिग्मा पूछा था लेट मी आस्क ओम सिग्मा क्या होता है बेटा व्हाट इज सिग्मा ओम ये देखो ओम ने वापस चालू कर दिया ना पॉइजन रेशियो दैट्स राइट पॉइजन रेशियो ओके तो वी नो सिग्मा का फार्मूला लैटरल स्ट्रेन अपॉन लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन लैटरल स्ट्रेन क्योंकि वो लोग ने दिया है मैंने डाल दी वैल्यू और इसको इक्वेशन 1 बोल दिया हमारा मेन हीरो है सिग्मा यदि पता चला कि सिग्मा डिपेंड ऑन दिस तो हमारा मेन हीरो हो गया लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन वी नो फोर्स पर एरिया दिया है तो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस विल बी फोर्स अपॉन एरिया फोर्स की वैल्यू एरिया की वैल्यू 10 raised to minus 6 में ऊपर देखा 10 raised to 6 120 upon 1 तो 10 raised to 8 y is what हमको main aim ये जानना है original strain निकलना है y equal to longitudinal stress upon longitudinal strain y की वैल्यू ये रही longitudinal stress की वैल्यू ये रही 10 raised to 8 तो ये मिल गया हमको इसको मैं यहाँ से यहाँ लाया इसको मैं यहाँ से यहाँ ले गया 10 raised to 11 ऊपर लिखे रहते 10 raised to 8 minus 11 1 upon 2 is 0.5 इसकी वैल्यू मैंने यहाँ सब्स्टिट्यूट कर दी इक्वेशन नंबर 1 में तो सिग्मा विल बी 1.455 इनटू 10 टू माइनस 4 डिवाइड बाय 0.5 इनटू 10 टू माइनस 3 ऊपर के तो प्लस 3 हो गया इसको सिंपलीफाई कर दिया दैट्स द आई होप इट्स क्लियर टू एवरीवन सभी को समझ आया कि बाउंसर यस ओ बच्चों यू हैव अंडरस्टूड और नो अरे बोलो ना सर अंडरस्टूड श्योर Yes, sir. We go to the next So next is a brass wire of radius 1 millimeter. One minute. Okay, well, let me rub out this. Okay, so that we'll rub out the, and then we start, sir. Simultaneously solving. तुम लोगों को टाइम टेबल मिला टेस्ट का ओके इसके बाद में करना चाहूंगा अगला प्रॉब्लम अब्रास वायर बोलो जरा जल्दी फटाफट अब्रास वायर ऑफ रेडियस 1 मिलीमीटर इज लोडेड बाय मास ऑफ 331.42 केजी व्हाट वुड बी द डिक्रीज इन इट्स रेडियस
radius 1 millimeter by a mass of 31.4 kg. Okay. So 31.42. Huh? 42. Okay. And this is sigma, sorry. What would be the decrease in radius? Yani chota. Okay. Y ki value di hai. Aur sigma ki value di hai. Y ki value hai 9 into 10 raised to 10 Newton per meter square. Aur sigma ki value is 0.36. हम लोग का मेन हीरो है छोटा आर. रिमेंबर सिग्मा का फॉर्मूला क्या है, अगर आपको याद है, स्मॉल बी अपॉन कैपिटल बी अपॉन स्मॉल एल अपॉन कैपिटल एल, चेंज इन रेडियस अपॉन ओरिजिनल रेडियस. दिस वाज लैटरल स्ट्रेन. व्हाट अबाउट लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन, क्या था बच्चों? व्हाट अबाउट अरे फॉर्मूला बोलना यार. This is lateral strain. Sigma is lateral strain upon longitudinal strain. Small L upon big L. Very good, Roshni. You came late, but you are really putting Roshni in the entire batch. Okay. So, main kya karta hu? Ye humko pata hai, sigma. Small R humko pata nahi, capital R pata hai. Lekin L upon L to pata hi nahi hai. इसे हम कह देते हैं इक्वेशन नंबर वन. अब व्हाट इज वाई का फॉर्मूला, कैसे एफ बड़ा एल अपॉन हुसैन. ओ दागिना, एफ एल अपॉन क्या लिखूं हुसैन? सर एफ एल अपॉन ए स्मॉल एल, ए इंटू स्मॉल एल. ओके, अभी मुझे बताओ एरिया के बदले शुड आई राइट आर स्क्वायर पाई आर स्क्वायर, और जरूरत नहीं है इतनी कोई खास. आई शुड राइट पाई आर स्क्वायर बिकॉज रेडियस हैज बीन गिवन. और आप बोलेंगे कि सर आपने कैपिटल आर क्यों लिखा? सर एनीबॉडी कैन टेल मी, मैंने रेडियस को कैपिटल आर क्यों लिखा? अब तक मैं स्मॉल आर लिखता आया था, इस प्रॉब्लम में सडनली मैंने कैपिटल आर कर दिया. एनीवन? और चलता है कैपिटल आर लिखो स्मॉल आर लिखो. So because we have to find smaller. That's right. I think it was Om. Om ki awaaz thi? Yes, sir. Arey wow, Om wow. Because we have to find the change in the radius. हमने इसको भी smaller देंगे, इसको भी smaller देंगे, लफड़ा हो जाएगा. इसलिए मैंने original radius, change in radius. Pi. इधर कुछ smaller square या capital R square? इधर. कौन सा R square? क्या रे बच्चों? Very bad. Sir, capital R. क्योंकि हमको radius of the wire का है, smaller तो change ही नहीं है, तो ढूंढना है अपने को. So therefore, what is small l upon capital L? Max है, max. What is small l upon capital L? F upon pi r square y. F की value कितनी दी है? अरे F दिया ही नहीं है. Anybody can tell me what should I do? F के बदले? F नहीं दिया है, कैपिटल सर दिया. सर ये मास में दिया है तो सर इसको इनटू 9.8 करेंगे तो बिकॉज़ राइट एफ के बदले एमजी मतलब 9.8 से मल्टीप्लाई करेंगे पाई आर स्क्वायर वाई, तो एम की वैल्यू है 31.42, जी की वैल्यू 9.8, पाई की वैल्यू 3.142, आर स्क्वायर 10 मिलीमीटर है कितना? 10 ऊपर क्या लिखूं? एनीबॉडी कैन टेल मी क्या लिखूं ऊपर? 3 बैड 6 क्योंकि 10 टू माइनस 3 का स्क्वायर 10 टू माइनस 6 नीचे ऊपर जाएगा तो 10 टू 6. व्हाई इज 9 इनटू 10 टू 11 यानी माइनस 11. व्हेन यू सिंपलीफाई दिस यू विल गेट द आंसर. दिस इज नथिंग बट एग्जैक्टली 10 टाइम्स. ऑलराइट, दिस इज 9.8 अपॉन 9 इनटू 10 raised to minus 6 और 1 साथ, साथ पर गया, minus 4. ये कैलकुलेट नहीं करेंगे, let it be like this, क्योंकि L by L तो यहाँ पे हम लोग सब्स्टिट्यूट कर देंगे. Okay. Now, therefore, tell me, can I say sigma from 1, sigma कितना दिया है? 0.36.
इक्वल टू स्मॉल आर अपॉन कैपिटल आर कितना दिया बेटा 10^-3 होल अपॉन 9.8/9 × 10^-4 तो ये रहा 0.36 × 9.8/9 × 10^-4 × 10^-3 therefore smaller. ये मैथमेटिक्स कर रहा हूँ, मैं फिजिक्स नहीं कर रहा हूँ. इसको मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया इधर 9^36. अच्छा 0.36/9 कितना होता है? 0.36/9 anybody can take me mathematics? 0.04. That's right. Very good. बच्चे बहुत स्मार्ट हैं. 0.04, not 0.4 into 9.8 into 10^-7. ये सिंपलीफाई करोगे, you will get the answer. Change in radius का आंसर आवेगा 3.92 × 10^-7 meter. कुछ तो गड़बड़ हुआ है, 1 × 10^-1 का कुछ गड़बड़ है, पता नहीं या तो बुक की मिस्टेक है या अपनी मिस्टेक है, पता नहीं. ये हो जाएगा 7 - 10 - 3 तो ये हो जाएगा -3 ये हो जाएगा -3 ऑलराइट तो ये हो जाएगा -6 अब ये आंसर राइट है. ये रहा आंसर आपके सामने. एक बार रूलर मार दूं बेटा, सभी लोग मानते हैं एक बार रूलर मारना चाहिए. यस सर. प्यारे बच्चों, डियर स्टूडेंट्स, शुड आई पुट रूलर वन? ओके, देखो हमको रेडियस दी हुई थी और चेंज इन रेडियस पूछा था, इसलिए हमने कैपिटल लिखा है. यहाँ पे मास दिया हुआ है, वाई दिया हुआ है, सिग्मा दिया हुआ है. सिग्मा का फॉर्मूला है लैटरल स्ट्रेन यानी चेंज इन रेडियस अपॉन ओरिजिनल रेडियस अपॉन लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन यानी स्मॉल एल अपॉन कैपिटल एल. इक्वेशन नंबर 1. नाउ वाई का फॉर्मूला क्या है? स्मॉल एल अपॉन कैपिटल एल निकालने के लिए मैंने वाई का फॉर्मूला एफ एल अपॉन पाई आर स्क्वायर एल. ए एल है ना, ए के बदले पाई आर स्क्वायर लिखा. देयरफॉर स्मॉल एल अपॉन बिग एल विल बी क्या होगा? एफ अपॉन पाई आर स्क्वायर वाई. एफ के बदले एम जी इसलिए लिखा क्योंकि एम दिया था, एफ नहीं दिया था. m की वैल्यू, g की वैल्यू, pi की वैल्यू, r स्क्वायर 10^-3 का स्क्वायर 10^6 मैंने ऊपर लिख दिया. y इज 9 × 10^10 तो 9 × 10^-10 ऊपर लिख दिया. इसको सिंपलीफाई करेंगे तो ये तो अपॉन ये 10, ये 10^7 माइनस 3 क्या है, ये आंसर मिला. तो ये l अपॉन l मिला हमको. तो यहाँ पे l अपॉन l के बदले जीरो सिग्मा की वैल्यू. तो 0.36 इक्वल टू r अपॉन 10^-3 अपॉन ये. तो यहाँ पे स्मॉल आर सब को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दो, सिंपलीफाई करो, यू गेट दिस आंसर. दिस इज द चेंज इन रेडियस. हैव यू कॉपीड दिस? हैव यू कॉपीड दिस बच्चे लोग? अच्छा मुझे एक फॉर्मूला बताओ ना, जल्दी जल्दी एक फॉर्मूला मुझे बताओ. कोनन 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 सर मैं लिख रही हूँ. ओके, लिखते लिखते बोलो, व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर बल्क मॉडुलस? के का फॉर्मूला के बल्क मॉडुलस कौन है? शायद 2 मिनट. रोशनी तब तक बोलो तुम. रोशनी, रोशनी भी नहीं बोल रही है. विधि तुमने वीडियो लेक्चर देखा है, विकी का फॉर्मूला बोलो. सर के इक्वल्स टू वी इनटू डीपी अपॉन डीवी. वेरी गुड विधि.
इसमें दो बार वी आता है इसलिए विधि को याद भी है, वी में भी वी, डीवी में भी वी। ओके तो ये हम लोग करते हैं नंबर 56 नाउ, नहीं 56 नहीं 57 करते हैं। 56 यू कैन डू एज होमवर्क, विल डू 57, मिटा दूं इसको? यस नहीं सर, दो मिनट। अरे क्या ओके चलो इन द मीन टाइम पढ़ो बच्चे। हाँ सर मिटा दो, मिटा दूं ओके। 57 पढ़ो जी दो। सॉलिड और मेटल स्फीयर ऑफ वॉल्यूम 0.31 meter cube is dropped in an ocean where water pressure is 2×10⁷ newton per meter square. Calculate in change of the sphere if bulk modulus of the metal is 6.1×10⁻¹⁰ newton meter per. तो तुम्हारे यहाँ से आवाज भी आ रही है कुछ साथ में पीछे से background में। Sorry sir. हाँ और solid sphere of volume this मतलब v दिया हुआ है dropped in an ocean where water pressure कितना किया है 2×10⁷ न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। ओके कैलकुलेट चेंजिंग वॉल्यूम, एनीबॉडी कैन टेल मी व्हाट शुड आई राइट चेंजिंग वॉल्यूम यानी क्या, एनीवन सिंबल स्मॉल वी। हां सर डीवी। हां सर डीवी, अरे फॉर्मूला ऑफ डीवी डीपी बाय डीवी ना। ओके चेंज बल्क मॉड्यूलस equal to 6.1×10⁻¹ newton per meter square. What is K का formula? अभी विधि ने बताया हमको V dP by dV खत्म हो गया and therefore what is dV का formula? You know कई problem तो खाली formula डालो value के get the answer. V कितना दिया है 0.31, dP कितना दिया है 2×10⁷, k का वैल्यू कितना दिया है 6.1×10⁻¹ ऊपर कल लास्ट 0.62 upon 6.1×10⁻³, इसको सिंपलीफाई करो फिर यू विल गेट द आंसर। आंसर इज अप्रोक्सीमेटली दिया इसने बुक में, चलो जो इसने दिया वैसे लिख लेते हैं कॉपी मारा सभी ने बच्चों ने? जी सर। माज कॉपी किया बेटा? माज ओ माज आज मार्च बोल नहीं रहे कुछ भी, कॉपी किया ना? ओके इसके बाद हम करते हैं नंबर 58 भी बहुत इजी है, छोटा सा फट करके हो जाएगा। चलो बोलो 58 पढ़ो जरा जल्दी। डिटरमाइन द वॉल्यूम कंस्ट्रक्शन ऑफ द सॉलिड। एक मिनट व्हाट इज वॉल्यूम कंस्ट्रक्शन यानी क्या, एनीबॉडी कैन टेल मी? Contraction in volume. Psh. What symbol? Contraction in volume. Determine contraction in volume. Change in volume. Yeah, change in volume. Yani kya symbol? dV. That's right. Aage padho. Of solid copper cube 10 centimeter on an edge. When 7.0×10⁶ Pa. Pa यानी क्या? एक मिनट, what is Pa means? Anybody? मैंने बताया था Pa.
कल बताया था पीए, पीए यानी पास्कल, एंड रिमेम्बर वन पास्कल ये लिख के रखो वापस से, वन न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, प्लीज राइट समवेयर टॉप पे। ओके आगे बढ़ो, आगे बढ़ो बेटा। सर इतना ही था सर क्वेश्चन, इतना ही था। के की वैल्यू दी है 140 इनटू 10 टू 9 पास्कल, रिमेंबर पास्कल यानी न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। यहां पे छोटा सा खाली चेंज है, सुनो प्रॉब्लम में बता रहा हूं, आई एम गोइंग टू आस्क यू, आई वांट टू सी हु विल आंसर दिस क्वेश्चन। एक था कॉपर का बना हुआ क्यूब, एक था कॉपर का बना हुआ क्यूब 10 सेंटीमीटर साइड वाला, 10 सेंटीमीटर साइड वाला, ऑलराइट। उसके ऊपर प्रेशर आया 7 × 10⁶ बल्क वॉल्यूम कितना था, उसके अंदर चेंजिंग वॉल्यूम कितनी होगी? मार्ज मुझे प्रॉब्लम बता, मार्ज सर रिपीट वंस अगेन, मार्ज यस सर, कोई प्रॉब्लम सर, एक कॉपर का क्यूब था, फिर मैं हेल्प करता हूँ सर, एक कॉपर का क्यूब था 10 सेंटीमीटर का, हाँ सर, उसके ऊपर चेंजिंग प्रेशर इतना आया, चेंजिंग वैल्यू दी हुई है, चेंजिंग वॉल्यूम कुछ है, यस सर, इनमें क्लास फेल भी वॉल्यूम दिया ही नहीं है लोगों ने, बहुत गलत बात की है, वॉल्यूम नहीं दिया, वॉल्यूम कैसे निकलूं मैं, ये लोग ने साइड दी वॉल्यूम नहीं दी सर, 10 × 10 × 10 दैट्स राइट, 10 × 10 × 10 एल क्यूब, अगर स्फीयर का रेडियस दिया होता तो क्या करते, सपोज बोलता देयर इज अ स्फीयर ऑफ रेडियस सो मच, तो क्या करते वॉल्यूम देने के लिए, अगर स्फीयर क्यूब के बदले होता स्फीयर और लेंथ के बदले होता रेडियस तो क्या करते आप, एनीवन वॉल्यूम कैसे निकलते, वॉल्यूम ऑफ अ स्फीयर रोशनी, व्हाट इज द वॉल्यूम ऑफ स्फीयर का फॉर्मूला आलोक, कोनन, वॉल्यूम ऑफ स्फीयर का फॉर्मूला 10 स्टैंडर्ड 1.3 पाई आर क्यूब, हाँ तो यहाँ पे तो वॉल्यूम में दिया है क्यूब, लेकिन एल अभी सेंटीमीटर में दिया है, तो कह रहा है दिस इज 10 × 10⁻² मीटर, यानी कि 10⁻¹ मीटर, यानी कि 10⁻¹ का क्यूब, यानी कि 10⁻³ मीटर क्यूब, ये वॉल्यूम आ गया। हमको चाहिए डीवी, और ये डीवी वी इंटू डीपी अपॉन के, 10⁻³ और डीपी कितना दिया है 7 × 10⁶ और के की वैल्यू क्या दी है 140 × 10⁹ यानी −9, इसको सिंप्लीफाई करो, यू विल गेट द आंसर। फाइंड 10⁻¹ एकदम इजी प्रॉब्लम है, एकदम इजी। एम आई गोइंग अ बिट फास्ट बच्चों, बच्चों प्लीज आस्क मी एनी क्वेश्चन, प्लीज प्लीज आस्क मी एनी क्वेश्चन। कोनन, ओ कोनन, हाँ सर समझ रही हो बेटा सब कुछ, हाँ हाँ समझ में आ रहा है, ओके okay, who will tell me ek formula mein puchunga abhi, kisko mai puch nahi raha, bahut time se Vidhi, Trisha, Om, Maj, Konan, Jito, Alok, Afif, Bhagesh, yes sir, what is the formula for eta, sir f upon a, F upon A खाली तो थीटा, हाँ बोलो ना फिर, F upon A थीटा,
अगला प्रॉब्लम इज बेस्ड ऑन दिस फॉर्मूला। अच्छा याद है आपको, आपको याद है एक बात कौन बताएगा? लेट मी आस्क, लेट मी आस्क, लेट मी आस्क, हु विल टेल मी दिस? ये सपोज क्यूब है या एक रेक्टेंगुलर सॉलिड है, यहाँ पे मैंने ये फोर्स को क्या, कौन सा फोर्स बोलते हैं इस फोर्स को, कौन सा फोर्स बोलते हैं? टेंजेंशियल फोर्स। टेंजेंशियल फोर्स, वेरी गुड जीतू, आई लव इट। और ये सपोज डीएल था, लेटरल डिस्प्लेसमेंट डीएल डीएल, और ये था एल। तो एनीबॉडी कैन टेल मी थीटा का फॉर्मूला क्या था? थीटा इक्वल टू व्हाट अपॉन व्हाट? थीटा का फॉर्मूला क्या था? थीटा, बोलो प्लीज। विधि तुमको मालूम है ये आंसर, तुमने मेरे को फोन पे पूछा था। थीटा इक्वल टू व्हाट अपॉन व्हाट? सो डीएल अपॉन एल। भूलना नहीं, सब लोग आंसर देना चाहिए। आई डिपेंड ऑन हेविली ऑन विधि। और ये नई नई आई है रोशनी, और ये तो काफी रोशनी डाल रही है। रोशनी तुमको आंसर आता था थीटा इज डीएल अपॉन एल की नहीं? टेल मी यस नो ऑनेस्टली। नो सर। नहीं अभी पढ़ाई करना चालू रखो तुम, मैं तुम्हारी प्रशंसा कर रहा हूँ, लेकिन उसको तुम कन्वर्ट करो एक्चुअली विद रियल आंसर्स। हां I have good expectations from you. Okay, Jitu, 59 पढ़ो। Calculate the modulus of rigidity of a metal if a metal cube of a side 40 centimeter is subjected to a shearing force of 2000 newton. The upper surface is displaced through 0.5 centimeter with respect to the bottom. Calculate the modulus of rigidity of the metal. ये क्या displaced through 0.5 centimeter? Anybody can tell me displaced through क्या? I don't like this displaced through 0.5 centimeter. Anybody can tell me what symbol I should write here? DL. So DL. That's right. That's right. अच्छा अभी मैं ना diagram की जरूरत नहीं है, लेकिन मैं बनाऊंगा diagram so things may become clear to you. देखो ये है diagram आपके सामने। Alright, ये 40 सेंटीमीटर, ये 40 सेंटीमीटर और ये भी है 40 सेंटीमीटर। Alright, ये tangential force इस पे अप्लाई किया। Anybody can tell me what area is right? This force is being applied on what area? Area or is the force is applied? Which is the area? Anybody in the class can tell me on what area the force has been applied? ये जो 2000 न्यूटन है, इसको किस एरिया पे अप्लाई किया है? अरे साफ साफ दिख रहा है, देखो ना यार। एनीवन ऑन योर ओन? सो इज इट 1600 सेंटीमीटर स्क्वायर? दैट्स राइट, दैट्स राइट। देखो ये सपोज एक बुक है, इफ आई अप्लाई फोर्स ऑन दिस, लुक लुक, तो इन दिस एरिया, this into this, ये this length into this breadth, इसको ऊपर apply किया है, तो ये area of the square, ये area 40 centimeter by 40 centimeter, तो 40 by 40 यानी कि 1600 square centimeter, that is 1600 into, अरे how to convert centimeter square to meter square? How to convert? Hussein, Dagina. हुसैन दागीना वाला, कैसे कन्वर्ट करूं सेंटीमीटर स्क्वायर टू मीटर स्क्वायर? बोलो ना यार, फास्ट बोलो। 1 सेंटीमीटर 10 रेज टू माइनस 4, दैट्स राइट। बस खत्म हो गया प्रॉब्लम, अब तो कोई बचा ही नहीं। थीटा इक्वल टू एफ अपॉन ए। अच्छा थीटा कितना होगा? थीटा थीटा कितना होगा? थीटा देखो डिस्प्लेसमेंट डीएल दिया है, एल दिया है, व्हाट इज थीटा? बताया ना डीएल अपॉन एल 0.5 अपॉन 40। ऑलराइट, तो इसको ऐसे एंड थीटा इक्वल टू एफ अपॉन ए थीटा। एफ कितना दिया है? 2000 न्यूटन। एरिया कितना दिया है? 1600 इंटू 10^4 and this is 0.5 upon 40, 40 ऊपर आ जाएगा, तो
तो 0.5 इंटू 40 तो सिंप्लीफाई करो, ये दो जीरो से ये दो जीरो गए, चार चौके 16, चार पंजे 20, चार ढाइया 40, 5.5 10, 10 इंटू 10^4 इंटू 10 यानी 10^6 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। आई थिंक कैलकुलेशन एक बार फिर बताओ ना मैंने कैसे फास्ट फास्ट कर दिया। देखो मैं बताता हूँ मैंने कैसे किया, ये दो जीरो से ये दो जीरो काट दिया, इधर 16 इधर 20, तो 4 जा 16, 4 जा 20, फिर मैंने देखा इधर 40 है इधर 10 है, तो 4 जा 40, फिर 5.5 तो डबल हो जाता 5.5 10, तो इसका 5.5 का 10 10^4 10 10^6 खलास। आई एम श्योर इट्स क्लियर टू एवरीवन। बोलो बोलो बच्चों। यस सर। ओके इसके बाद आई वुड लाइक टू डू 61 60 होमवर्क करना है आपको। 61 बोलो। A copper metal cube has each side of length 1 meter. The bottom edge of a copper is fixed and the tangential force. Sir, sir, एक मिनट एक sir एक एक मिनट। हाँ हाँ आराम से। काफी A cube is fixed and the copy कर लो पहले चलेगा मेरे को। I do not want to rush with the portion. And please, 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 I request all of you, बिंदास question पूछो मेरे को. एंड डोंट फील शाय कि बाकी लोगों को क्या लगेगा, कुछ नहीं बाकी लोग को भी नहीं आता है, वो लोग उल्टा बोलेंगे अच्छा हुआ इसने पूछ लिया, और पूछोगे ना तो अच्छा लगता है क्लास में। हाँ बोल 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 गुड गुड बोलो क्या। तो 5.5 का वापस रिपीट करो ना। 5.0.5 ओके टेल मी वन थिंग, 0.5 के बदले हाफ लिख सकते हैं कि नहीं? हाफ यानी 0.5 होता है मालूम है कि नहीं? ओ यस और नो। हाँ तो ये भी कह रहा है दिस इज नथिंग बट 5/2 टू पर आया, और भी अच्छा 5 डिवाइडेड बाय हाफ दैट इज 5 आया समझ में कि नहीं? बहुत अच्छा क्वेश्चन था, आई लव इट। और एक और मेथड बताऊं मैं आपको, एक और मेथड बताऊं, फिर बस तो बहुत सारे मेथड हैं ये सब मैथ सिखाने के। चलो एक और मेथड बताता हूं 5/0.5। मुझे इतना बताओ 0.2 कह रहे हैं दिस इज 2 × 10^2 कितना, खाली हो बोलो ये आता है क्या? 10^2 क्या लिखू 10^2 सर -1 दैट्स राइट 0.02 होता तो 2 × 10^2 -2 तो कोई मुझे बताएगा 5/0.5 क्या लिखू 5 × 10^2 -1 5/5 कैंसिल दैट इज 1/10^2 -1 दैट इज 10^1 व्हिच इज 10। कौन सा अच्छा लगा, ज्यादा अच्छा कौन सा लगा मेथड, पहला वाला या दूसरा वाला? फर्स्ट और सेकंड। अच्छा मुझे एक बात बताओ 0.8 × 10 कितना होता है? 0.8 × 10 ओरली बताओ सर 8। अच्छा तुम बता रहे हो हर बार अफीफ, बाकी लोग को बोलने दो। व्हाट इज 0.8 × 10 8 ओके। देखिए 8 का बेटा क्या है 0.8 × 10